नमस्कार मित्रों, मैं पृथ्वीराज एक बार आपका फिर से बहुत बहुत हार्दिक स्वागत व हार्दिक अभिनंदन करता हूँ मेरे इस YouTube चैनल पर। तो फ्रेंड्स, तो मित्रों, इसी बात के साथ आज का जो मैं वीडियो लेकर आया हूँ उसको मैं शुरू करता हूँ बिना किसी देरी के। तो फ्रेंड्स, आप में से अधिकांश थे ये बात जानते होंगे कि ये अनंत धरती और इसकी अनंत प्रकृति अपने आप में एक बहुत हाई लेवल का विज्ञान है और मानव इसका अभी तक शायद 1% भी जान पाया हो। और मानव इसका जो पूर्ण ज्ञान है वो पूरे जीवन काल में कभी पा भी नहीं सकता मित्रों, क्योंकि मानव है इतना सा छोटा सा कण और ये अनंत धरती और इसकी अनंत प्रकृति ये अथाह रूप से विशाल है मित्रों, जिसका कि कोई पार नहीं है, जिसका कि कोई अंत नहीं है। ये अनंत है मित्रों, इसके हर कण कण में विज्ञान है। बस नजरें चाहिए, बस सोच चाहिए और एक ये धारणा कि एक्सपेरिमेंट्स केवल प्रयोगशाला में ही हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये भी एक अर्ध सत्य है, क्योंकि ये अनंत धरती और इसकी अनंत प्रकृति बहुत बड़ी अथाह अनंत प्रयोगशाला ही तो है मित्रों, और जिनके कि हम सभी अंग हैं या यूं कह दो कि तत्व हैं। तो मित्रों, ये अनंत धरती और इसकी अनंत प्रकृति एक अनंत प्रयोगशाला है, जिसके अंदर, जिसके साथ रहकर हम असंख्य प्रयोग कर सकते हैं बिना किसी साइड इफेक्ट्स के, जिससे कि इस अनंत धरती और इसकी अनंत प्रकृति पर किसी भी प्रकार का दुष्प्रभाव ना पड़े। और दूसरी बात यह है कि लोगों की धारणा है कि एक्सपेरिमेंट्स करने में, प्रयोग करने में खर्चा बहुत आता है यार, धन खर्च होता है हर रेक में। ये भी एक अर्ध सत्य है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे एक्सपेरिमेंट होते हैं जिनमें कि 1 रुपया तक खर्च नहीं होता, 1 टका तक खर्च नहीं होता, वो बिल्कुल फ्री में होते हैं। और एक कहावत याद आती है उस पर, हींग लगे ना फिट करी, हींग लगे ना फिट करी, रंग चोखा होई। ये तो कहावत आपने सुनी होगी, और इसके अंदर मैंने एक लाइन जोड़ी है, हींग लगे ना फिट करी, रंग चोखा होई, फ्री में भी हो सकता है एक्सपेरिमेंट और करो एंजॉय। हींग लगे ना फिट करी, रंग चोखा होई, फ्री में भी हो सकता है एक्सपेरिमेंट और करो एंजॉय। तो मित्रों, आज मैं अपने आप पर ही एक प्रयोग करूंगा, उस चीज़ को अप्लाई करूंगा, और वो यूनिक है मित्रों। मैं अपने मुंह से आवाज़ निकालूंगा एकदम यूनिक सी, एकदम डिफरेंट सी, एकदम आपको मज़ा आ जाएगा मित्रों। सच में निकालो आवाज़। और उसके पहले मैंने ये अपना मोबाइल के अंदर जो डेसिबल मापने का ना, जो आवाज़ की तीव्रता मापने का जो एक होता है डेसिबल, उसके अंदर इसका मापेंगे कि कितनी तेज आवाज़ निकली। इसके लिए मैंने एक मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड कर रखा है और डेसिबल का है, तो इससे नापेंगे मित्रों। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। फ्रेंड्स, ये कोई मजाक नहीं है और मैं सच में अपने मुंह से आवाज़ निकाल रहा हूँ। ये देखिए, पास से दिखाता हूँ आपको।
और डेसिबल के अंदर लगभग इसकी 60-70 जा रही मित्रों। ये मित्रों मैं ऐसा करता हूँ कि ये जीभ है ना, ऊपर वाला तलवा उसका टच कर लेता हूँ और वहाँ पर वैक्यूम हो जाता है, और जैसे ही मैं जीभ को वापस हटाता हूँ, जो हवा है ना वो बहुत तीव्र गति से वहाँ पर एंटर होती है, और ये उसी की आवाज़ होती है मित्रों, ये उसी की आवाज़ होती है। तो ये साइंस ही तो है मित्रों, जिसको मैंने अपने ऊपर अप्लाई किया है। देखना, इसका लगभग 60 से तो जा रहा है मित्रों। देखना या जैसे किसी पत्थर की आवाज़ आ रही है वैसा लगता है, लकड़ी की आवाज़ आ रही है वैसा लगता है, जैसे कि मैंने कोई आर्टिफिशियल चीज़ में काम में ले रहा हूँ ये आवाज़ निकालने के लिए। लेकिन ये एक सच है मित्रों कि मैं ये अपने मुंह से आवाज़ निकाल रहा हूँ, और इसकी डेसिबल की जो ध्वनि की जो है डेसिबल वो जा रहा है 70 के लगभग। तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल रियलिटी है, और मैं आपसे मजाक कर सकता हूँ लेकिन झूठ नहीं बोल सकता, आपके साथ धोखा हरगिज नहीं कर सकता मित्रों। क्या बात है मित्रों, फ्री में एक्सपेरिमेंट भी हो गया और मुंह की एक्सरसाइज भी हो गई और कंटेंट भी बन गया। वाह, आया मज़ा, आया होगा मित्रों आपको तो, और मुझे भी मज़ा आया मित्रों, मुझे भी बहुत मज़ा आया मित्रों, क्योंकि ये मैंने आवाज़ काफ़ी समय बाद निकाली है। मैं बचपन में बहुत निकाला करता था मित्रों ये आवाज़। ये देखो, ये मुझ से आवाज़ निकाल रहा हूँ मित्रों, रियल है ये, 100% रियल। तो फ्रेंड्स आज का ये एक्सपेरिमेंट 100% सक्सेसफुल रहा मित्रों, 100%, जो कि हमने बिल्कुल फ्री में किया है मित्रों। हींग लगने फिट करी रंग चौका होए, फ्री में भी हो सकता एक्सपेरिमेंट, और करो एंजॉय। यस यस। तो फ्रेंड्स इसी के साथ आपसे अगले वीडियो तक के लिए अलविदा चाहता हूँ। आप सभी खुश रहिए, आबाद रहिए। हाँ, और उसके पहले एक बात आपसे कहना चाहता हूँ मित्रों कि अगर आपको मेरा ये वीडियो पे जो कंटेंट है अगर कुछ भी अच्छा लगा हो, कुछ भी यूनिक लगा हो, मस्त लगा हो, चकाचक लगा हो, तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करना, मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और वो जो नीचे जो बेल आइकन है ना आप उसको दबा देना, ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुँचे मित्रों। और मैं ऐसे वीडियोस, इससे भी अमेजिंग वीडियोस आपके लिए बनाता रहूँगा, लाता रहूँगा मित्रों, जब तक है जान। इसी के साथ मित्रों आप सभी आबाद रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।